हेलो फ्रेंड्स, वेलकम और यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं 5.1 साउंड बार वर्सेस 5.1 होम थिएटर के बीच में बैटल ग्राउंड। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इनका मॉडल नंबर बता देता हूं। पहला मॉडल नंबर है दोस्तों बोट अवांटे बार 1300D एंड दोस्तों दूसरा मॉडल नंबर है पैनासोनिक SC-HT550GWK। दोस्तों आप सबको पता है यार, इस मॉडल का अभी करंट प्राइस चल रहा है ओनली 9,999 रुपीज एंड दोस्तों ये मॉडल हमें देखने को मिलता है 13,000 के रेंज में। सो देखेंगे दोस्तों कि यार आपके लिए कौन सा बेस्ट होता है, कौन से में ज्यादा बढ़िया साउंड क्वालिटी हमें मिलती है, क्योंकि प्राइस पॉइंट में तो वैसे हमें काफी ज्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। बट दोस्तों मेरे पास ये दोनों मॉडल्स अवेलेबल थे तो मैंने सोचा कि यार इन दोनों के बीच में बैटल ग्राउंड कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि यार साउंड क्वालिटी में कौन सा ज्यादा बेटर हमें मिलता है। दोस्तों आज की वीडियो को प्लीज अपने हेडफोन्स के साथ देखिएगा, तभी आपको साउंड क्वालिटी का पता लग पाएगा। एंड जैसा कि आप सबको पता है यार, हम साउंड टेस्ट वीडियो हो या बैटल ग्राउंड वीडियो, हम डिटेल पे स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में बात नहीं करते हैं। सो मैं दोनों मॉडल्स की आपको अनबॉक्सिंग वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाकर आप देख लीजिएगा, क्योंकि अनबॉक्सिंग वीडियो में हमने आपको हर एक चीज के बारे में काफी डिटेल पे बताया है। सो दोस्तों यार वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपने बैटल ग्राउंड को स्टार्ट करते हैं। बट हाँ, एक चीज आपसे और कहना चाहता हूं, अगर आपको इन दोनों मॉडल्स के साउंड को और डिटेल में जानना होगा तो जरूर से आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक दे दूंगा। सर अब अपने बैटल ग्राउंड को स्टार्ट कर लेते हैं।
तो दोस्तों कैसा लगा आपको इन दोनों मॉडल्स का साउंड, बताएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। आई थिंक अब आपको पता लग गया होगा कि इन दोनों मॉडल्स पर हमें एक्चुअल पर किस तरीके का साउंड परफॉर्मेंस मिलता है। सो मुझे अपना एक्सपीरियंस ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। चलिए दोस्तों, अब मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर देता हूँ। दोस्तों यार, एक चीज़ पहले ही मैं आपकी क्लियर करना चाहता हूँ, इन दोनों का जो बैटल ग्राउंड है हम उसे फेयर नहीं कह सकते हैं, क्योंकि दोनों मॉडल्स का जो प्राइस पॉइंट है उस पर हमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। हमारा बोट अवांटे 3100D 13 से 14,000 के रेंज में हमें देखने को मिलता है, एंड पैनासोनिक 5.1 होम थिएटर हमें केवल 10,000 के रेंज में देखने को मिलता है। सो यार, प्राइस पॉइंट का बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, एंड जो पावर आउटपुट्स है दोस्तों उस पर भी हमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। बोट वाले का दोस्तों टोटल पावर आउटपुट है 260 वाट्स RMS का, वहीं पैनासोनिक का दोस्तों टोटल पावर आउटपुट है केवल 150 वाट्स RMS का। सो पावर आउटपुट के हिसाब से भी देखा जाए तो यार बहुत ज़्यादा डिफरेंस है दोनों मॉडल्स के बीच में। बट दोस्तों ये बैटल ग्राउंड मैंने इसलिए करा, अगर आप में से कोई भी पैनासोनिक वाला 5.1 होम थिएटर परचेस करने की सोच रहा है तो उस समय पे आपको काफ़ी हेल्प हो जाए, एंड आपको ये चीज़ पता लग सके कि यार अगर आप पैनासोनिक वाला परचेस करते हैं 10,000 की रेंज में तो उस पर साउंड क्वालिटी बढ़िया मिलेगी या नहीं मिलेगी, एंड क्या वो 13-14 हज़ार के सिस्टम को टक्कर दे पाएगा। सो इस वजह से दोस्तों मैंने ये बैटल ग्राउंड करा है, एंड ये चीज़ मेरे हिसाब से आपको क्लियर पता लग भी गई होगी अगर आपने वीडियो को हेडफोन्स के साथ देखा है। मतलब दोस्तों यार, पैनासोनिक पर हमें 150 वाट्स RMS का साउंड आउटपुट मिल जाता है, उसके बावजूद भी दोस्तों यार साउंड क्वालिटी नो डाउट यार बहुत बढ़िया हमें मिल जाती है, चाहे वो वोकल्स क्वालिटी हो, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी हो, बेस क्वालिटी हो, लाउडनेस हो, हर एक चीज़ दोस्तों काफ़ी बढ़िया है। मतलब अगर आप 10,000 की रेंज में इस मॉडल को परचेस करेंगे तो आपको काफ़ी बढ़िया सेटिस्फेक्शन मिलने वाला है, साउंड क्वालिटी में आपको कोई भी कमी नहीं मिलेगी। बट अगर हम कंपेयर करके देखें दोस्तों बोट वाले से, तो यार वहाँ पर तो ज़रूर कमी लगेगी, क्योंकि दोस्तों यार उस पर तो हमें डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट भी मिल जाता है, साथ में यार 260 वाट्स RMS का साउंड आउटपुट मिलता है। सो साउंड क्वालिटी भी दोस्तों बोट वाले की हमें ज़्यादा बेटर मिल जाती है, नो डाउट। बट ऐसा नहीं कहेंगे कि यार पैनासोनिक वाला उससे कम है, मतलब 10,000 की रेंज में पैनासोनिक की भी दोस्तों साउंड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया हमें मिल जाती है। बट दोस्तों यार पैनासोनिक वाले में यही है कि यार इस पर हमें फीचर्स उतने बढ़िया नहीं मिलते हैं। सो अगर इस पर हमें फीचर्स भी बढ़िया मिल जाते तो मेरे हिसाब से ये और ज़्यादा बेटर ऑप्शन हो जाता, क्योंकि दोस्तों यार इस पर हमें केवल ब्लूटूथ, USB, ऑक्स ये 3 कनेक्टिविटी ही मिल जाती है, यहाँ तक कि इस पर हमें LED डिस्प्ले नहीं मिलता है। बट अगर आप लोग केवल पैनासोनिक वाले को ही परचेस करने की सोच रहे हैं तो यार वहाँ पर आपको काफ़ी बेटर साउंड आउटपुट मिलने वाला है मेरे हिसाब से, क्योंकि साउंड क्वालिटी इसकी बहुत तगड़ी हमें मिल जाती है। सो आपको कोई भी कमी नहीं मिलेगी। बाकी अगर आपका बजट बढ़ सकता है तो डेफिनेटली आप बोट वाले को परचेस कर सकते हैं। दोस्तों बोट का ये सिस्टम तो दी बेस्ट ऑप्शन है 13,000 की रेंज में। सो दोस्तों यार यही था मेरा लाइव एक्सपीरियंस, जो कि मैंने टू बी ऑनेस्ट आपको बता दिया है। फिर भी अगर आपका कोई डाउट रहेगा तो जरूर से मेरे से पूछ लीजिएगा। सो यार आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।